सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल टॉप न्यूज नेटवर्क्स। बेल बटन दबाएं और नोटिफिकेशंस पाएं। नमस्कार, मैं हूं निशा दीक्षित और आप देख रहे हैं टॉप न्यूज नेटवर्क्स। एक बार फिर आम आदमी पर महंगाई की मार पड़ी है। सब्सिडी वाले रसोई गैस सिलेंडर की कीमत दिल्ली में 2.89 रुपए बढ़कर 502.4 रुपए प्रति सिलेंडर हो गई है। दिल्ली में बिना सब्सिडी वाला सिलेंडर अक्टूबर में 59 रुपए महंगा हो गया है। कंपनी ने बताया कि सब्सिडी वाले सिलेंडर की कीमत पर वास्तविक प्रभाव मात्र 2.89 रुपए प्रति सिलेंडर पड़ेगा। इसकी प्रमुख वजह उस पर जीएसटी का लगना है। आपको बता दें, सीएनजी की कीमत में भी बढ़ोतरी की गई है। दिल्ली में 1.70 रुपए प्रति किलो सीएनजी की कीमत में बढ़ोतरी कर दी गई है, जिससे दिल्ली में 1 अक्टूबर से कीमत 44.30 रुपए प्रति किलो हो जाएगी। वहीं पेट्रोल और डीजल के दाम में बढ़ोतरी का सिलसिला रविवार को लगातार 14 दिन जारी रहा। दिल्ली में पेट्रोल का भाव 9 पैसे प्रति लीटर उछला तो डीजल ने 16 पैसे प्रति लीटर की छलांग लगाई है। ऐसी और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए टॉप न्यूज नेटवर्क्स। धन्यवाद।